चलो आज फ्रिज मैग्नेट बनाते हैं। मैं यूज कर रही हूँ मोल्डेड क्ले एंड ट्रस्ट मी ये प्रोसेस काफी ज्यादा इजी होने वाला है। मैं पाउडर की हेल्प से क्ले को शेप देती रहूंगी एंड छोटे छोटे पार्ट्स बना के फेविकॉल की हेल्प से स्टिक करूंगी। बाय द वे यहाँ पे मैं छोटा सा प्लांट बना रही हूँ। चलो यार इसी बात पे तब तक आप कमेंट सेक्शन में भर भर के ग्रीन हार्ट्स डाल दो। प्रॉपर्ली स्ट्रक्चर कंप्लीट करने के बाद मैं मैग्नेट शीट को कट करूंगी एंड फेविकॉल की हेल्प से इस क्ले पीस पे स्टिक कर दूंगी। फाइनली अब टाइम आ चुका है पेंटिंग करने का। सो जैसों को लगाने के बाद अब मैं एक्रेलिक कलर्स की हेल्प से पेंट करना स्टार्ट करूंगी। बाय द वे यहाँ पे मैं राउंड